हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारी वीडियो में। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं अपने सैमसंग M13 डिवाइस के अंदर जो कीबोर्ड साउंड होता है उसको हम कैसे मतलब ऑन कर सकते हैं। जैसे कि आपको जैसे हम गूगल ओपन करते हैं, गूगल ओपन करने के बाद आपको जैसे कुछ भी आप टाइप करते हो तो आपका जो साउंड होता है वो आपका कैसे कैसे हम एनेबल कर सकते हैं। तो सिंपली कैसे आपको करना है, आपको सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको इस प्रकार से ऑप्शन शो होते हैं। तो हम नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करते ही साउंड एंड वाइब्रेशन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो होता है सिस्टम साउंड का। तो सिंपली इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको सैमसंग कीबोर्ड का ऑप्शन शो होता है। तो सिंपली इस पर हम क्लिक कर देंगे। इसको इनेबल करने के बाद अगर यहाँ से आपको सिस्टम साउंड ऑफ है जैसे इस प्रकार से, तो आपको इसे फुल कर लेना है। फुल करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको सिंपली अपने कीबोर्ड में आ जाना है। कीबोर्ड में आने के बाद गाइस यहाँ पे आप जैसे कुछ भी टाइप करते हो तो आपको जो साउंड वगैरह है वो सब कुछ आएगा। और गाइस अगर आपको इस साउंड को नहीं डिसेबल करना है तो गाइस सिंपली आपको इस ऑप्शन को फिर से डिसेबल कर देना है। तो आपका जो कीबोर्ड साउंड है वो आपका डिसेबल भी हो जाता है बड़े इजीली। तो गाइस आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत थैंक यू गाइस।